वेलकम नजमी हेल्थ केयर। आज हमारे पास है खांसी का इलाज। ऐसे अफराद जिनको 1 माह से खांसी हो चुकी है, 3 माह से खांसी हो चुकी है, उन अफराद के लिए मैं लेकर आया हूँ। आप लोगों ने करना क्या है, आप लोगों की चाहे खांसी खुश्क हो चाहे बलगमी खांसी हो, आप लोगों ने 3 अदद नर छुहारे लेने हैं। आप लोग गौर से देख सकते हैं 3 अदद हमने नर छुहारे ले लिए हैं। इनको किस तरीके से हम लोग आग पर पका रहे हैं, आप लोग गौर से देखिए। इसी से आपकी खांसी का इलाज होगा। मैं आपको इसका मुकम्मल तरीका इस्तेमाल बताऊंगा। अगर तो आपकी खांसी ठीक हो जाए, आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर ना हो तो अनसब्सक्राइब कर दें। आप लोग गौर से देखिए, यही खांसी का मुकम्मल इलाज है। आपको महंगे महंगे डॉक्टरों के पास जाने की कतई ज़रूरत नहीं। किसी भी मर्ज़ में आप इसको ले सकते हैं। आप लोग गौर से देखिए, आप लोग कभी भी किसी डॉक्टर के पास न जाइए, वो आपको सिरप देगा महंगे वाला। आप लोगों ने घर में करना क्या है, 3 अदद नर छुहारे लेने हैं। नर छुहारे आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन में। किसी भी शॉप पर आप जाकर बोलें हमें नर छुहारे दे दें। आपने करना क्या है, इसी तरीके से नर छुहारे को पकाना है अच्छे तरीके से। जिस तरीके से हम पका रहे हैं, जब ये ऊपर से हल्का हल्का सा स्याह होने लग जाए तो आप लोगों ने इसको आग से उतार लेना है। जब आप लोग आग से उतार लें तो आपने करना क्या है, आपने करना ये है, इसको थोड़ा सा नीम गरम इसी तरीके से आपने अच्छे तरीके से चबाकर खा लेना है। आपकी खांसी बलगमी हो या खुश्क हो, सर्दियों में इसका बहुत अच्छा इस्तेमाल है, गर्मियों में भी कर सकते हैं। आप लोग इसी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे। आप लोगों ने ये इस्तेमाल कब करना है, रात को सोने से पहले आप लोग खाकर सो जाएं। ऊपर से पानी वगैरह कुछ नहीं पीना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।